हे गाइस, मैं आज 5 साउंड करने वाला हूँ जो पशुओं और पक्षियों में होती है। तो आपको बताना है कि ये कौन सा साउंड है। तो पहला ये है, तो दूसरा है तीसरा तो चौथा है और ये लास्ट है। तो आपको कमेंट में बताना है कि ये 5 जो है एक बाय एक ये कौन सा पशु और पक्षियों का साउंड है। तो ये लास्ट है, लास्ट वाला आपको ध्यान से सुनना है और बताना है। वीडियो में अगर आपको थोड़ा सा भी एंटरटेनमेंट हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब और एक लाइक जरूर कर देना। धन्यवाद।